बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम अगेन स्मार्ट टेक स्किल चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम बात कर लेते हैं कि हम अपने घर के रेफ्रिजरेटर को किस तरीके से चेक कर सकते हैं, किस तरीके से हमें पता चल सकता है कि हमारे रेफ्रिजरेटर के अंदर वाकई गैस का इशू है या कोई और इशू है। तो आज इस टॉपिक पे हम बात करेंगे और आप लोगों को कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि ये रेफ्रिजरेटर हमारे सामने इस वक्त मौजूद है और इसके कंप्रेसर के साथ जो पाइपिंग कनेक्टेड है, आप इन पाइपों को ज़रा गौर से देखें कि किस कदर ऑयल जो है वो डिस्चार्ज हो रहा है। जितना ऑयल डिस्चार्ज इसके अंदर से हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये लीकेज हो रहा है, यानी गैस जब हमारी रनिंग हो रही होती है तो रनिंग के दौरान ऑयल भी रन कर रहा होता है। तो जहाँ कहीं भी लीकेज आ जाती है, जहाँ पर उसके टाँके जो टूट जाते हैं, तो वहाँ से क्या होता है कि गैस के साथ साथ ऑयल भी डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। कि तो जिस किसी के फ्रिज के अंदर ये चीज़ें इशू हों, ये प्रॉब्लम्स आ रही हों, तो इसका मतलब यही होता है कि आपका फ्रिज गैस लीकेज है। लाजमी इसको रिपेयर करवाएं। अगर आप लोग रिपेयर नहीं करवाते तो एहतियाती तदाबीर मैं आपको बता दूं कि आपका फ्रिज ऑटोमेटिक ट्रिप नहीं करता, ऑटोमेटिक ऑफ़ नहीं होता। और जब कभी आपका फ्रिज ऑटोमेटिक ऑफ़ नहीं होगा तो इसके चांसेस कंप्रेसर जलने के ज़्यादा से ज़्यादा होंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी और कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। तो कभी भी ये चीज़ें आपके सामने आए तो आप इस तरीके से उसको फेस करें और उसको लाजमी रिपेयर कराएं। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह नेगेबान, फ़ी अमानिल्लाह।